أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں کما كتب على الذين من قبلكم اور یہ روزے تم سے پہلی امت پر بھی فرض کیے گئے تھے لعلكم تتقون اور اس کے فرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تم متقی بن جاؤ. رب ذوالجلال کا بے انتہا شکر ہے, اس کی حمد ہے, اس کی تعریفیں ہیں کہ اس نے ہمیں پھر اپنی زندگی میں ایک بار پھر ماہ رمضان کی سعادتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. یہ رحمتوں کا مہینہ, مغفرت کا مہینہ, اللہ کی برکات کا, جہنم سے آزادی حاصل کرنے کا اور جنت کے وارث بننے کا یہ مہینہ رب ذوالجلال کا ہم پہ انعام ہے. اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں زندگی میں یہ مہینے, یہ ایام مل جائیں اور اس میں وہ رب کو راضی کر کے رب کی رضا مندی کو حاصل کرتے ہوئے جہنم سے آزاد ہو جائیں اور جنت کے وارث بن جائیں. رب ذوالجلال ہماری عبادات کے محتاج نہیں ہے اور نہ ہماری عبادات سے, نمازوں سے, روزوں سے, حج سے رب ذوالجلال کی شان میں کوئی اضافہ ہوتا ہے, بلکہ یہ سب کچھ, یہ سب عبادات, اس کے سبھی فائدے ہمارے لیے ہیں. اور ان فائدوں کے ساتھ ساتھ یہ عبادات ایک مومن کی تربیت کا بھی ذریعہ ہے. نماز بھی نمازی کی تربیت کرتی ہے, حج بھی حج کرنے والے کی تربیت کرتا ہے, زکوٰۃ و صدقات بھی مومن کی تربیت کرتے ہیں, اسی طرح یہ روزہ بھی ایک عبادت بھی ہے اور ساتھ ساتھ ایک روزے دار کی تربیت کا بہت بہترین طریقہ بھی ہے. یہ روزہ ہمارے کردار کو سنوارتا ہے, ہماری سوچ اور فکر کو, ہمارے عقیدے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. یہ وہ تصور ہے, یقین ہے جس کے ساتھ ایک مومن کی زندگی میں تبدیلی آ جاتی ہے, اس کی عبادات میں حسن پیدا ہوتا ہے, اس کی عبادات میں خشوع خضوع پیدا ہوتا ہے. جب ایک مومن کوئی بھی عبادت کرتے ہوئے یہ سمجھتا ہے, احساس کرتا ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے, میں کیسی عبادت کر رہا ہوں, کیسی نماز پڑھ رہا ہوں, میں کیا کر رہا ہوں, ہر وقت میں اپنے رب کی نگاہ میں ہوں, جس طرح ایک مزدور اپنے آقا کی نگاہوں کے سامنے ہو بڑے اچھے انداز سے کام کرتا ہے, لیکن جب اپنے مالک اپنے آقا کی نگاہوں سے اوجھل ہو جائے تو پھر کام چور بن جاتا ہے. یہ احساس مجھے اللہ دیکھ رہا ہے, روزہ روزے دار کے دل میں یہ احساس, یہ یقین مستحکم کرتا ہے. بھوک پیاس لگی ہو, اپنے گھر کی خلوت میں ہے, اپنی جنسی خواہشات پوری کر سکتا ہے, لیکن یہ احساس کہ وہ رب مجھے دیکھ رہا ہے. وضو کرتے ہوئے, کلی کرتے ہوئے چند قطرات بھی اپنے حلق سے نیچے جانے نہیں دیتا کہ وہ رب تو جانتا ہے کہ یہ قطرے میں نے اپنی ارادے کے ساتھ حلق سے نیچے اتارے ہیں. وہ ہر جگہ
रोज़ा रोज़ेदार के दिल में ये एहसास पैदा करता है कि तुम उस रब की निगाहों में हो। कहीं भी चले जाओ, घर की खलवत में हो, तारीकी में हो, जहाँ भी हो, तुम रब की निगाह में हो। एक जर्रा भी अगर तुमने अपने इरादे के साथ हलक से नीचे उतार लिया, तुम्हारा रोज़ा फासिद हो जाएगा। ये एहसास रोज़ेदार के दिल में पैदा करता है। हमें चाहिए कि हम ये एहसास इससे हमेशा के लिए अपनी ज़िंदगी में, अपनी सोच में, अपनी फिक्र में मजबूत कर लें। एक कदम उठाते हुए, ज़बान से कोई कलमा निकालते हुए, कोई काम करते हुए हम सोचें कि रब की निगाह में हैं, कहीं ये वो काम तो नहीं है जिस काम से वो रब नाराज़ हो जाए, गज़बनाक हो जाए, हमें दुत्कार दे, हमें अपनी रहमत से दूर कर दे। ये रोज़ा रोज़ेदार के दिल में ये एहसास मजबूत करता है कि हर लम्हे तुम्हें तुम्हारा मालिक देख रहा है। तो अपनी दुकान पे हो, ऑफिस में हो, बाजार में हो, जहाँ भी हो, तुम उसकी निगाह में हो। कभी कोई ऐसा काम न करना जिससे तुम्हारी ज़िंदगी, तुम्हारी नेकियाँ बर्बाद हो जाएं और तुम रब की दरगाह से दुत्कार दिए जाओ। इसी तरह ये रोज़ा रोज़ेदार के दिल में जज्बा इताअत को मजबूत करता है। रोज़े की हालत में हम वो हलाल चीज़ें भी छोड़ देते हैं जो आम जिंदगी में हलाल थी, खाने पीने की चीज़ें हम छोड़ देते हैं किसके कहने पे? अपनी मर्जी से नहीं, अल्लाह और उसकी रसूल के हुक्म पर हम रोज़े की हालत में खाना पीना छोड़ देते हैं, बहुत से और काम छोड़ देते हैं जो जायज़ थे, हलाल थे। रोज़ा हमें समझाता है, हमारी तरबियत करता है कि देखो, जिस अल्लाह और उसके रसूल के कहने पे तुमने चंद घंटों के लिए हलाल चीज़ को भी हराम कर दिया है, ताकि उस रब को राज़ी कर लो, उस रसूल को राज़ी कर लो। उस रब ने और रसूल ने कुछ और चीज़ों को हमेशा के लिए हराम किया हुआ है। ये तरबियत है तुम्हारी, जिस रब और रसूल के कहने पे तुमने चंद घंटों के लिए हलाल चीज़ें भी हराम कर दी हैं, इन्हें छोड़ दिया है ताकि रब राज़ी हो जाए। सारी ज़िंदगी वो काम, वो चीज़ें छोड़ दो जिसको रब और रसूल ने हमेशा के लिए हराम करा दिया है। ये जज्बा इताअत एक खाने पीने की चीज़ सामने है, जो दिल चाहता है आप कर सकते हैं, लेकिन अपने जज्बात पे, अपने इरादे पे, अपनी चाहतों पे कंट्रोल किया कि नहीं, इस वक्त अगर मैंने ये काम किया तो अल्लाह नाराज हो जाएगा। ये रोज़ा हमें जब्ते नफ्स सिखाता है, अपने आप पे, अपने जज्बात पे, अपने इरादों पे कंट्रोल करना सिखाता है। अगर रोज़े की हालत में कोई शख्स तुम्हारे पास आए, तुमसे लड़े, तुमसे झगड़े, लेकिन उसके बुरे काम ये जब रोज़ा सिखाता है, अगर यही चीज़ हम सारी ज़िंदगी के लिए सीख जाएं, सारी ज़िंदगी अगर है हमारी तोहीन करता है, हम उसकी किसी बुरी बात का जवाब, बुरी बात यकीन को, ईमान को मजबूत, इज्जत अल्लाह के हाथ में है। आता है भूख और प्यास का एहसास दिला के सिखाता है कि तुम्हारे माशरे में बहुत से लोग होंगे, इफ्तारी के मौके पे बहुत से, तुम्हारे रवैयों में, तुम्हारे अखलाक में लोग महसूस करें कि आज ये शख्स रोज़ेदार है, कोई बुरी बात नहीं करता, किसी से लड़ता नहीं है, झगड़ता नहीं है, कोई गुनाह नहीं कर रहा है। लोग भी महसूस करें कि आज इस शख्स का रोज़ा है, और तुम भी महसूस करो कि आज मेरा रोज़ा से रुकने का नाम नहीं है, बल्कि रोज़ा वो चीज़ें भी छोड़ देने का नाम है जिनको रब ने
हराम कर दिया कि नहीं खानी है, उसके साथ साथ हर गुनाह को, हर बुराई को, चुगली को, गीबत को, धोखे को, झूठी कस्मों को, किसी को फरेब देना, किसी को तंग करना, अजियत देना, हर किस्म के गुनाह से रुकने का नाम रोज़ा है। अगर हम भूख प्यास से बर्दाश्त कर लें लेकिन गुनाह न छोड़ें तो शायद हमारे रोज़े रब के यहाँ मकबूल ना हो सकें। मौल बला,